आरती एंड यू ऑल आर वेलकम टू लर्न लाइवली। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक स्नैक्स की रेसिपी जिसे आप ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, शाम की चाय और कॉफ़ी के साथ ले सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। इतना ही नहीं, आप कहीं बाहर सफ़र पर जा रहे हैं तो आप इसको अपने साथ लेके जा सकते हैं और आप इसको बनाकर स्टोर करके भी काफ़ी दिनों के लिए रख सकते हैं। तो आइए हम फटाफट इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है नमक, रिफाइंड ऑयल, कुछ काली मिर्च, अजवाइन, ये मैंने लिया है रवा, सूजी, दूध लिया है मैंने हाफ कप, ये गर्म दूध है, पानी और मैदा। तो गाइस जो मैं बनाने जा रही हूँ उसका नाम है फरसी पूरी। इसे आप खस्ता पूरी या फिर करारी पूरी भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसके लिए डो तैयार करना है। मैं यहाँ पे मैदा ले रही हूँ और अब मैं इसमें ये रवा ऐड कर रही हूँ, नमक हाफ चम्मच, अजवाइन और अब मैं इसमें ये रिफाइंड ऑयल ऐड कर रही हूँ और फाइनली जो हाफ कप दूध है इसमें हमें पानी ऐड करना है। आप जितना दूध लें उतना ही पानी लें और दोनों को मिक्स करके एक साइड में रख लें और सबसे पहले आप ये सब अच्छे से मिक्स कर लें। तो गाइज़ मैंने सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। तेल अच्छे से आटे और रवे के साथ मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए, अब हम इसको गूंथ लेंगे। तो आपको इसका डो एकदम टाइट गूंथना है, ये सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। तो आप थोड़ा थोड़ा ही दूध और पानी का मिक्सचर डालकर डो को तैयार करें। तो गाइस आप देख रहे होंगे हमारा डो तैयार हो गया ऑलमोस्ट। ये देखिए काफ़ी टाइट डो है। आपको ये डो टाइट ही रखना है, तभी आपकी जो पूरियाँ हैं एकदम कुरकुरी बनेंगी, क्रिस्पी क्रिस्पी। अब हमें डो को रख देना है सेट होने के लिए करीब 15 से 20 मिनट के लिए। तो मैं इसको कवर करके रख दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स 15 से 20 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसको हटा कर देखती हूँ। ये देखिए हमारा डो बहुत अच्छे से सेट हो गया है। इसे अब हम थोड़ा सा और नीट करेंगे। अब हम इस डो को 2-3 पार्ट में डिवाइड कर लेंगे इक्वली। ये देखिए मैंने 3 पार्ट में डिवाइड किए हैं। अब आप एक लोई को लेके थोड़ा सा उसको अपने हाथों पे ऐसे मसल लीजिए और उसके बाद आप चौकी पर रख कर उसको थोड़े लंबे में कर लीजिए इस तरीके से। ये देखिए आपको इस तरीके से कर लेना है और फिर एक नाइफ़ लेना है, उससे आपको इनको छोटे छोटे पार्ट्स में कट कर देना है। इससे बहुत आसानी से आपकी पूरियाँ बन जाएंगी। अब आप इनको एक अलग कंटेनर में रख दीजिए और अब आप इनको एक एक लेके बेल लीजिए। ये देखिए इस तरीके से आपको इनको ज़्यादा मोटा या पतला नहीं बेलना है। अब जो हमने काली मिर्च ली थी उसका यूज़ करना है। आप 2 से 3 काली मिर्च एक पूरी पर रख दीजिए इस तरीके से। फिर इसको मूसल की हेल्प से आप हल्का सा ऐसे दबा दीजिए। काली मिर्च आपकी क्रश्ड हो जानी चाहिए, इस तरीके से दबाइएगा और फिर आप एक फोक या नाइफ़ लेके ऐसे पूरी के ऊपर कर दीजिए छेद थोड़े, ताकि आप जब पूरियों को तलें तो पूरियाँ आपकी फूले ना। देखिए इसी तरह से हमें सारी पूरियाँ बना लेनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने काफ़ी सारी पूरियाँ बना ली हैं और एक तरफ तेल भी गर्म हो गया है। अब हम इनको डीप फ्राई करते हैं। आप इनको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कीजिएगा दोनों तरफ से। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी गोल्डन ब्राउन हो गए हैं पूरी। मैं इनको निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स हमारी करारी पूरी बनकर तैयार है। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है और ये काफ़ी क्रिस्पी भी है। ये देखिए आपको आवाज़ आई होगी। आप भी इसको बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं तो जा रही हूँ इसको गर्मा गर्म चाय के साथ खाने। आप किसका वेट कर रहे हैं? आप भी जाइए, बनाइए, खाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आगे आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए। मैं आपको फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। टिल देन आप अपना ख्याल रखें और मेरी नेक्स्ट रेसिपी का वेट करें। बाय बाय।